Hi everybody, my name is Ashwini Singapuram and welcome to my YouTube channel. I am so excited to tell you guys that it's my birthday today and I wanted to make a special video for you guys sharing the most important lesson I have learned in my life, and I wanted to tell you guys on my birthday so that you guys can also follow it. You guys can also learn something out of it and implement in your life. I really, really want you guys to start implementing this in your life if you can. मैं बस अपना कोशिश कर सकती हूँ, करना आप ही को है. एंड आज मैं हिंदी में बात करूँगी बिकॉज दिस इज़ एक्सट्रीमली क्लोज टू मी. इट्स लाइक आई एम शेयरिंग माई पर्सनल लाइफ विथ यू गाइज, अ ग्लिम्सेस ऑफ इट एटलीस्ट. सो हिंदी में बात करते हैं थोड़ा बहुत, बीच बीच में हिंदी इंग्लिश ऐसे होगा. एंड आज कोई स्क्रिप्ट नहीं है, कोई एडिटिंग नहीं होगी, बस मैं बैठ के आपसे बात करना चाहती हूँ. तो अ लिटिल स्टोरी टाइम. इन 2020 मार्च अप्रैल, ओके, माय मम फेल एक्सट्रीमली एक्सट्रीमली सिक. शी वाज हॉस्पिटलाइज्ड एंड शी वाज नॉट वेल, एंड उनको बेड रेस्ट दिया गया था. तो वो अभी भी इनफैक्ट रेस्ट कर रही है. सो दैट वाज द टाइम, यू नो, इट रियली स्टक मी समवेयर. Seeing your loved one suffering is what really hit me very hard. उससे पहले कैसा होता था, mom used to handle everything, cooking, cleaning, everything in fact, right? And I was a girl who used to just go to office, do my office work, come, eat, sleep. So entire day I used to sit at my desk. एंड देन आई थॉट टू माई सेल्फ, यू नो, जब मॉम बीमार थी तब के घर की जब सारी जिम्मेदारी, ऑल रेस्पॉन्सिबिलिटीज़ वॉज ऑन माई हैंड, देन आई थॉट टू माई सेल्फ दैट, यू नो, आई हैव टू बी एक्सट्रीमली एक्सट्रीमली स्ट्रॉन्ग मेंटली एंड फिजिकली एज वेल. आई हैव टू बी स्ट्रॉन्ग, एंड हाउ वुड दैट हैपन इज ओनली वेन आई टेक केयर ऑफ माई सेल्फ. So on June 15th or 16th, I don't remember the date exactly, but on June, let's say 16th, I have decided that no, not anymore, I need to take care of myself. That's how I'm going to take care of my other responsibilities as well. So I have started working out, I have started eating better, and मैं ये तो नहीं बोलूँगी कि मैं सीता से गीता बन गई, एकदम ट्रांसफॉर्म हो गई और मैं स्पिरिचुअली तो मार्स वगैरह पे चली गई. तो मार्स नहीं, हिमालय हो सकता है. तो या नॉट लाइक दैट, बट आई एम गोइंग टू टेल यू व्हाट थिंग्स आई हैव नोटिस्ड इन माय लाइफ एंड हाउ इट इम्पैक्टेड मी एंड हाउ इट हेल्प्ड मी, ओके. So first thing I noticed was my sleep was getting better. मुझे बीच बीच में उठने की बहुत सी आदत थी, but जब से मैंने start किया है and I have been regular with it, तो my sleep got better, my energy levels got better. I used to feel so lazy and tired throughout the day, when I'm telling you literally, but I have seen a change. And third, I smile a lot, if that counts, you know. Usually I was a very serious person, I used to take a lot of stress over little things that maybe didn't even matter, but now I smile more, I feel so happy, and one of the reasons is you guys as well. So yeah, sleep got better, I am eating clean, I think I am in a happy space, happy vibes, all that, extremely all that because of exercise. Yes, trust me, din ka 15 se 20 minute you have to take out time. See, I'll tell you one thing, earn, you okay. Might get rich, you might achieve all your dreams, but jab dreams ko jeene ki bari aayegi, when you have to live your dreams, वो टाइम पे
वो टाइम पे इफ़ यू फेल सिक एंड इफ़ योर हेल्थ इज़ नॉट कोऑपरेटिंग विथ यू, इफ़ यू आर एक्सट्रीमली इन अ बैड स्पेस, ओके, इट डजंट मैटर योर एफर्ट्स, whatever you have done, it doesn't matter. So your priority should be your health. Extremely important, extremely extremely important. तुमको अगर एक अच्छा रिटायरमेंट प्लान किया है तुमने और उसको जीना है, या फिर घर खरीदा है उसमें जीना है, या फिर तुमने एक ड्रेस लिया है उसमें फिट इन होना है, कुछ भी यार, कार लिया है उसको चलाना है, देन यू हैव टू बी फिजिकली फिट टू डू ऑल दोज थिंग्स. एंड जब हेल्थी नहीं रहेगा तो ये सारी चीज़ें, आप कपड़े डोनेट कर दोगे, आपके घर में आपकी फैमिली रहेगी, आपका कार शायद बेचना पड़े या कोई और चलाएगा, आप जो कपड़े लिए वो कोई और पहनेगा. सो व्हाट्स द पॉइंट, व्हाट्स द पॉइंट इज व्हाट आई एम ट्राइंग टू मेक हियर. देर इज़ नो पॉइंट इफ देर इज़ नो हेल्थ, देर इज़ नो प्रॉपर स्लीप टू यू. आप दिन भर इतनी मेहनत करके रात में अगर सही सो नहीं पाओगे, फ़ायदा क्या है यार? बैठ के सोचो कभी कि फ़ायदा क्या है. ओके, सो ऑन माई बर्थडे आई जस्ट वॉन्ट टू टेल यू दैट इंग्लिश, करियर, घर, कार, ये सब बाद में. इफ़ यू रियली वॉन्ट टू मेक डिफरेंस इन योर लाइफ, देन स्टार्ट बाई एक्सरसाइजिंग, स्टार्ट वर्किंग आउट, स्टार्ट टेकिंग केयर ऑफ योर हेल्थ. यू कैन हैव चीट मील्स, ओके, यू कैन हैव चीट मील्स, बट यू कैन नॉट हैव चीट डेज. सुबह भी खाऊंगी, लंच में भी खाऊंगी और डिनर में भी खूब सारा मन में जो है वो खाऊंगी, ऐसे नहीं चलता. तो टेक केयर ऑफ योर हेल्थ प्लीज़. मेरे बर्थडे पे मुझे यही बोलना था दैट इफ़ यू वॉन्ट टू कमिट टू योर सेल्फ, इफ़ यू वॉन्ट टू लर्न समथिंग, देन द फर्स्ट स्टेप शुड बी सेल्फ केयर, द फर्स्ट स्टेप शुड be your health, prioritize your health, okay. And मैंने काफ़ी सारे लोग बोल चुके हैं, but मुझे ऐसा लगता है कि at least अब तुम लोग मेरी बात सुनोगे and start करोगे. Start by basics, यार, as I always say, चाहे वो English हो, career हो, health हो, कुछ भी हो. If you like sit the entire day, start by at least 20 minutes of walk. आप कुछ भी कर सकते हो, okay? Dance, walking, aerobics, yoga, कुछ नहीं तो बस शाम में headphones लगा के छत पे जाके walk कर लो यार. Just walk, just do something. बस start करना है, वो important है. So that's the only thing I wanted to tell you guys on my birthday. And if you want to do something for me on my birthday, if you want to wish me, or if you want to give me a gift kind of a thing, then please start working out, start taking care of your health, because आपका हेल्थ नहीं है तो लाइफ में कुछ भी नहीं है. एंड दैट इज़ व्हाट आई वांटेड टू टेल यू गाइस. इट माइट हैव बीन बोरिंग, बट या दैट्स हाउ इट इज़. सो आई विल सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो फॉर श्योर विद सम अमेजिंग कंटेंट. आई एम ट्राइंग टू क्रिएट वीडियोस ऑन हाउ टू इम्प्रूव योर इंग्लिश यूजिंग अ फोन, योर ओन फोन विद द बेसिक मिनिमल एप्स. सो आई वुड सी यू in the next video. Till then, take care and don't forget to subscribe, hit a like, comment, and if you start working out, okay, if you start working out, don't forget to come and tell me, because mujhe bahut zyada khushi hogi sunke ki kisi ek ne at least start kar diya na working out mera video sunke. To that would be a gift, that would be amazing on my birthday. So yeah, take care then.